5 ऐसी डेस्टिनेशन हैं जो आपको मरने से पहले जरूर विजिट करनी चाहिए। सबसे पहले, पैसे हैं आपके पास? हाँ, पैसे हैं? आप कहोगे मैंने सेविंग्स की नहीं है। अम्मी की सब्जी में से जो पैसे बचते हैं उसको सेविंग नहीं कहते। अब्बू के वॉलेट में से जो 1 दरम 2 दरम निकालते उसको भी सेविंग नहीं कहते। और जो आपके अपनी स्कूल की फीस में से पैसे बचा लेते हो उसको भी सेविंग नहीं कहते। और जो दोस्त के पैसे लेके उधार और उसको वापस ना करना, वो भी सेविंग नहीं है। ठीक है, पहले सेविंग कर लो, फिर बताऊंगा 5 कौन सी जगह है। 5 ऐसी